हाँ बस ये लास्ट है, इसके बाद लकड़ी डालेंगे बस। इसके तो हाथ ही नहीं है। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर न्यू ब्लॉग ऑफ पहाड़ी इन लंदन। आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट। तो मैं हूँ अभी गांव में और शाम का टाइम है, तो कुछ इस तरीके का पहाड़ों में नज़ारा रहता है शाम के टाइम का। और हमने जलाई हुई है आग, जिसको बॉनफायर भी कहने लग गए हैं आजकल। और लोग जो हैं इसको एंजॉय करने के लिए हिल स्टेशंस पे जाते हैं, बट मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मेरा घर ऐसी जगह पे है पहाड़ों के बीच में, जहाँ पर हम लोग रोज़ शाम को आग जलाते हैं और बैठते हैं और बॉनफायर के मज़े लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे जो है पहाड़ों में जो है घर पे चाउमीन बनाई जा रही है। मुझे भी ध्यान में आया, खुशी मैडम जो है चूल्हे पे आज जो है चाउमीन बना रही है। हो गया अच्छा, बहुत ही बढ़िया। देखते हैं इनका टेस्ट कैसा होता है, रिव्यू लेंगे इनसे हम। और यहाँ पे देवेश जी जो है यहाँ पर माजा, कोल्ड ड्रिंक, सोडा सब कुछ लेके आ रहे हैं। हम लोग अच्छा चाउमीन बना रही हैं। ये इनका जो है चूल्हा है इस वाली में आग वाला, और ये चाउमीन लपटी जा रही है ये। बट बहुत कम डलवाई है। ओके। और ये जो चाउमीन खाने वाले बैठे हुए हैं और बॉनफायर के मजे ले रहे हैं। और यहाँ पर गाने चल रहे हैं। पहाड़ों में रात को कुछ इस तरीके का माहौल हो जाता है। पहाड़ों में ऐसे लाइट जल रही है सामने। और ये है हमारे केले के खेत। ये लेंटर से हम लोग बैठ करके बॉनफायर एंजॉय कर रहे हैं। और सामने की पहाड़ी में जो है गाने चल रहे हैं, शादी चल रही है यहाँ पे आज। ये लकड़ियाँ भी इकट्ठी कर दी हमने काफ़ी सारी। सामने से बनाओ। इधर बिछा के हम बैठे हुए हैं। यहाँ है पापा। अरे बाप रे ये सारा अरेंजमेंट पापा द्वारा किया गया है। पापा द्वारा किया गया, बिल्कुल। तो ये खूबसूरत हमारा पहाड़। और यहाँ है हमारी पहाड़न जो डांस कर रही हैं। चप्पल पहनो ज़्यादा ब्लैक मत तेरे को नहीं रहे, हंस रही है। और ऐसे इतने पास है, ऐसे लग रहा है हम पकड़ लेंगे उनको हाथों से। इतना प्योर है ना, मतलब पोल्यूशन नहीं है, तो बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है। चांद आ रहा है अभी। तो ये रात का व्यू कुछ इस तरह से है यहाँ का। और ये देखिए ये हमारी बुड्ढी अम्मा डांस कर रही हैं। ये बहुत डांस करती है। खुशी ने आज डांस किया। हाँ, वहाँ डांस किया महिला संगीत में। ये नेहा ने दोनों ने मिलकर। ये देखो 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 इसको। साथ करते हुए टाइम 10 मिनट मिल गए, खुश हो गई। हाँ, कुछ चले गए ऐसी बाबा। ये पूरी रात चलती रहेगी क्या? अभी छोड़ो। पापा कहाँ गए? पापा को कैप्चर करेंगे। बैठो पापा। ऐसे में कर पापा। अच्छा ये तो नेक्स्ट लेवल हो गया है। तो यहाँ पापा आग एडजस्ट कर रहे हैं। चट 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 कर रही। पापा आपके आँख में धुआं लगेगा, दूर से करना थोड़ा। चलेगा नहीं। हाँ बस ये लास्ट है, इसके बाद लकड़ी डालेंगे बस, इसके बाद चलेंगे। ये तो 2-3 दिन चलेगा, ये बुझाना पड़ेगा। हाँ बुझाना पड़ेगा। ये भी स्किल का काम है। कोई नहीं, एक्चुअली में खींची थी।
मधु तू झंझाए बजारा बहुत बढ़िया फोन आ जाएगा साइड डीजे वाला में सोच रहा है मेरे को रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम का घर प्यारा लगे मैं तो भूल चली बाबुल का दे पिया का घर प्यारा लगे क्या हो गया उनकी गली में दिल खो गया तो यहाँ से गाना होगा पर दिल ना ढूंढा जाए तेरा यहाँ कोई नहीं तेरा यहाँ कोई तो दोस्तों यही था आज का व्लॉग एंड आई होप आपको पसंद आया होगा किस तरीके से लोग जो है पहाड़ों में रात के टाइम पे एंजॉय करते हैं। कुछ न्यू होगा आपके लिए, मेरे लिए ये बहुत ही खास पल हैं जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं एंड आई होप आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू माई चैनल अगर आपने नहीं किया है, और मैं ऐसे ही अच्छा कंटेंट आपके लिए यूके यानी इंग्लैंड से और उत्तराखंड से लाती रहूँगी। तो फिर मैं मिलूँगी आपको नेक्स्ट एक्साइटिंग व्लॉग में, तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। सी यू गाइज, टेक केयर, bye bye and enjoy your life to the fullest. Cheers, bye bye.